बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं सारे भैन भाइयों का वेलकम करना चैनल ते। तुसीं वेख रहे हो जी विलेज फूड बुक ते मैं हाँ जी मोहम्मद नवाज ते काफ़ी सारे भैन भाई काफ़ी दिनों तकरीबन 1-2 महीने हो गए जो मैं जी है ना किचन की वीडियो अपलोड की सी उदों का कमेंट करके कह रहे हैं कि तुसीं जिहड़ा किचन हैगा वो रंग करो कलर कर दो तो बड़ा खूबसूरत लगेगा। तो तुसीं कमेंट भी देख सकते हो काफ़ी सारे भैन भाइयों ने जिहड़ा ने कहा हैगा। तो अज जी है ना काफ़ी दिन धुंध हैगी सी ठंड हैगी सी इस करके जो मैं कलर को नहीं किया। तो हुण जी ने सूरज की रोशनी मसलन सूरज निकलन लग गया धुप्पां आ गई ने तो मैं हुण सोचा कि इनू थोड़ा जिहा कलर करके भैन भाइयों ने विखा देगी खूबसूरत बन जाएगा। मैं भी सोचा सी तो चलो चलने इनू जिहड़ा ना कलर करने तो जेडे मेरे भैन भाई जेडे नवे है चैनल ते मेहरबानी करके चैनल सबसक्राइब कर दो बहुत शुक्रिया। तो चलो चलने शुरू करने जी। कलर जिहड़ा हैगा फ्लावर है वो ही सही करने ने हाले पीले रंग का जिहड़ा हैगा मैं कलर लैके आंदा चंगी तरह जिहड़ा हैगा इनू हल करके लावांगे ताकि अच्छा सोहनी तरह जिहड़ा हैगा ना कलर अच्छा आ जाएगा।